असलमूँ आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल आज मैं आपको ए, अपना खुडा दिखाता हूं मुर्गियों वाला मुर्गियों वाला खुडा वो छोटा सा होता है वो मैंने आज बनाया है यहां पे मैं आपको दिखाता हूं और दिखाता हूं और और अगर आपको आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बैल के आइकन को जरूर प्रेस कर दें चलो हम जाते हैं चलो हम जा रहे हैं जा रहे हैं ये देखो ये है इसकी छाते लपाई करने वाली है रह गई है ये देखो लपाई करने के बाद मैं कल भी लोग बनाऊंगा इंशाल्लाह ये है ये देखो ये ये इसके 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 अंदर जाली भी लगाई है और अंदर से देख लो घास बनाया है मैं बारी की तरफ से दिखाता हूँ ये जाली है जाली हमने नई नई नवी जाली बनाई है नवी और ये खुडे की बारी है खुडा हमारा ये हम तो खुडा कहते हैं ये देख ये ये इसकी बारी है और ये भी ये और ये और ये देखो अंदर से इस तरह लपाई की है बनाई है छत और यहाँ से देख लीजिए यहाँ पे ऐसा है यहाँ एक इस साइड से ऐसा है और इस साइड से ऐसा है ये देखिए इस शहर से ऐसा है और इस शहर से ऐसा है और और हमने हम लोगों ने साग भी पकाया है साग जो होता है मकई की रोटी और सरसों का साग नहीं लेकिन हमने मकई की रोटी जो यहाँ पे मैं दिखाता हूँ सरसों का साग अभी तो पक रहा है सु, ये बहुत देर से पकता है साग सरसों का साग बहुत देर से पकता है ये देखिए ये अभी पक रहा है ये देखिए अभी गर्म है ये देखिए आपको नज़र नहीं आ रहा होगा ये देखिए अभी पक रहा है ये थोड़ा सा हमने पकाया है ये हमारे हम वालों के घर लगा था हमने थोड़ा सा अभी पकाया है साग क्योंकि अभी साग का मौसम नहीं कि उनका उनको उनका भी साग थोड़ा सा था उनका साग भी थोड़ा सा था लेकिन हमने पकाया थोड़ा सा थोड़ा सा पकाया है और हम ये हमने तो अभी हमने तो अभी कल परसों मैंने जो इससे पहले ब्लॉग बनाए थे दो तीन उनमें उनमें उसकी वीडियो बनाई थी हमने तो कल वीजा है हम, हमने तो परसों चौथ वीजा था वो बरसीन और जो होता है इन शाला मैं आगे भी ब्लॉग बनाऊंगा इसके लेकिन आपको आपको अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे वीडियो लाइक करें शेयर करें एंड कमेंट करें और, करे, और यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करें Thank you for watching. Allah Hafiz.